हेलो एवरीवन, और कैसे हैं आप लोग। सर्दियां शुरू हो चुकी हैं, विंटर सीजन का आना शुरू हो गया है। ठंडा ठंडा हवा बहुत अच्छा लगता है ये सब सीजन, लेकिन सर्दी जुकाम भी साथ में लेके आता है कुछ ज़्यादा ही जोर से। मुझे भी जो बहुत दिनों से है कंटिन्यू होम ट्रीटमेंट से अपने आप को ठीक रखा है, तो आज मैं आपको वही होम ट्रीटमेंट बना के दिखाऊंगी। हम लोग जिसे काढ़ा बोलते हैं, ये बहुत इफेक्टिव है, बहुत हेल्दी है और बहुत हेल्पफुल भी है। इसको ज़रूर घर में ट्राई करें। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ये काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए तुलसी, तेजपत्ता, अदरक क्रश किया हुआ, काली मिर्च क्रश की हुई, मिश्री, घी और पानी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे। पहले हम गैस में ये बड़ी सी कटोरी ली हुई है और इसमें मैं 1.5 कप पानी दे दूंगी। अब हम इसमें ये अदरक जो मैंने क्रश करके रखी हुई थी, ये तेज पत्ता और ये तुलसी मैंने धो के रखा हुआ था, और ये काली मिर्च, इन सबको डाल लेंगे। मिश्री हमें लास्ट में डालना है, पहले इन सबको उबलने दीजिए। पहले कुछ टाइम के लिए गैस को हाई फ्लेम पे रखें, और ये जब अच्छे से बॉईल होना शुरू हो जाए तब इसको लो फ्लेम कर लें। ये अच्छे से बॉईल होना शुरू हो गया है और इसमें खुशबू बहुत अच्छा आने लगी है। तो अब हम इसको लो फ्लेम पे करके कुछ टाइम के लिए बॉईल करेंगे, जिससे कि ये 1.5 कप पानी 1 कप हो जाए। अब हम इसमें मिश्री भी डाल देते हैं। जब बॉईल होने लगे तभी आप इसमें मिश्री डालें। अब हम इसको कुछ टाइम के लिए छोड़ देंगे ताकि ये बॉईल हो जाए। ये बॉईल होके 1 कप हो चुका है। अब हम इसको चाय की छन्नी में छान लेंगे। बंद कर देते हैं गैस को। अब हम इसको 1 कप में हम इसको छान लेंगे। ये काढ़ा ये बहुत हेल्पफुल होता है। विंटर सीजन में हम लोग को सर्दियां पड़ती रहती है, तो इसको आप ऐसे ही मतलब कीजिए। हम इसमें ये 1 चम्मच घी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। घी एक चीज होता है जो बॉडी के अंदर गर्माहट लाती है, तो इसमें जितने भी चीजें डाला है मैंने सब गर्मी लाती है। बस मिश्री हो रहा है, हम लोग मतलब बोलते हैं लोग, मैंने भी अपनी मम्मी से सुना है, आप लोगों ने भी सुना होगा कि मिश्री मतलब पेट ठंडा रखता है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं गर्मियों के दिनों में मिश्री यूज करते हैं। मिश्री का पानी पेट ठंडा रखने के लिए हम बच्चों को भी देते हैं, खुद भी पीते हैं। ये देखिए, अब हम इसको पी सकते हैं। ये रेडी हो चुका है। तो आप इसको बनाएं अपने घर में और कमेंट के थ्रू मुझे बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। मेरे चैनल को लेकिन सब्सक्राइब करना ना भूलें, और लाइक करें, शेयर करें और मुझे ढेर सारा प्यार दें, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से अच्छे अच्छे नए नए वीडियोस बना सकूं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।